पागलपंती। बाबूजी, तुम फिर से खेत में आ गया रे। तू स्कूल नहीं गया है? कल भी स्कूल नहीं गया था, आज भी नहीं गया है, कल भी नहीं जाएगा। तुम करेगा क्या रे? हम मस्ती मोटिवेट एंड रिलैक्स बना रहे हैं। मस्ती मोटिवेट एंड रिलैक्स? हाँ जी बाबूजी। क्या चीज होता है? इसमें ना वीडियो बना रहे हैं। वीडियो? हाँ। कैसा वीडियो? वीडियो बना रहे हैं, वीडियो वायरल होगा, उसके बाद हम लोग को पैसा आएगा। आपको खेत में काम करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगा। तो पढ़ाई कौन करेगा? कर लेंगे पढ़ाई, कभी भी कर लेंगे। अभी तो स्टूडेंट आते हैं। हाँ। तो गाइज, हमारे चैनल मस्ती मोटिवेट एंड रिलैक्स को सब्सक्राइब करें। फिर बाबूजी मुझे दौड़वा रहे हैं, मैं भाग रहा हूँ। Run. अरे ओ बेटा, ए बेटा, तेरा बाप है, कहाँ भाग के जा रहा है? तो घर चलो ना बेटा। आजा आजा। टूटी किस्मत, ये कैसा बच्चा दे दिया ऊपर वाले? क्या दे दिया ये बच्चा? थोड़े शैतान कमीना, डंडा उंडा कहाँ है? Run. ले साले। भूला भूला। अरे बेटा, क्या कर रहा है? घर चलो ना। वो नहीं मारेंगे, वो नहीं मारेंगे, घर चलो ना। भूला कौन है तू? मैं बाप हूँ। भूला बेटा, बाप हूँ, बाप को नहीं मारते। भूला। अरे मार मार के परोठा बना दिया रे। भागने में ही बुलाई लगता है। मेरा बेटा पगला गया, भागो रे। रुको बेटा। बेटा, काम में भी पाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। देखो ऐसे करो, ऐसे बहुत कड़ी मेहनत करना पड़ेगा काम में भी के लिए। भूला उलुलु उलुलु भूला। बेटा लोग प्रैक्टिस कर ले, जाके वहाँ बैठ जा, जा वहाँ जाके बैठ जा। भूला बेटा, प्रैक्टिस कर रहे, जा। One, two, three. वाह! क्या हुआ बेटा? मैं भी प्रैक्टिस करूंगा। प्रैक्टिस करेगा बेटा? हाँ। अभी प्रैक्टिस करेगा, रुक जा। करना बेटा? हाँ। अभी देख, ऐसे करो। एक, दो। प्रैक्टिस करो तो, दोनों करो तो। एक, दो। बेटा वैसे नहीं, ऐसे करो, ऐसे देखो मेरा तरफ। एक, दो। ऐसे करो। एक, दो। वैसे नहीं, देखो हम जैसे कर रहे हैं वैसे करो। एक, दो। कोजी हम आपसे प्रैक्टिस करें? अरे बेटा, ये कोई पूछने वाली बात है? करो करो करो। कर रहे हैं यहाँ पे? अरे एक तो फिल्म आया है, बस मिल नहीं रहा है। कौन सा फिल्म आया है? अरे अमरेंद्र टकला। अमरेंद्र टकला, ये कौन सा फिल्म है? अरे हमको वही बताइए तो तो। सर्च कर रहे हैं तो पता नहीं क्या मिल रहा है। कहीं अमरेंद्र कटप्पा तो नहीं है? हाँ। पता नहीं, लेकिन यहाँ यूट्यूब में मिल नहीं रहा। अरे एक और ऑप्शन सर्च करते हैं, कटप्पा शिवगामी। अबे ये क्या दिखा रहा है? मिलता ही नहीं यूट्यूब में। कटप्पा शिवगामी सर्च किए हैं तो यहाँ के गलत गलत चीज। अरे वो वाला अमरेंद्र बाहुबली ने, महेंद्र बाहुबली, शिवगामी।
हाँ हाँ हाँ, बाहुबली हाँ बाहुबली बाहुबली, सर्च कीजिए। बाहुबली। हाँ यही वाला तो फिल्म है। आया ना? यस। इसीलिए तो हम पहले बताए। उलुलु उलुलु उ उ भोला बाहुबली। काहे डिस्टर्ब कर रहे हैं? हम लोग यहाँ पे फिल्म देख रहे हैं। तो अब इधर आइए, उधर। बिल्कुल इधर आइए। क्या हो गया भाई साहब? हाँ उसको बताएंगे अभी। ठीक है भाई। उतारिए। तो सब ये लो, हो जा सब। हो जा। इधर आओ। क्या? एक मिनट रुक तू। क्या है? उस साइल को काहे उठाए? बाहुबली हूँ मैं, बाहुबली। तुम बाहुबली है? बाहुबली। पागल है क्या? भाग यहाँ से। मार गया बा? रुक एक मिनट, फिर रुक। भूला भूला। साइकिल ले ले। क्या हो गया? पागल है क्या रे? उठ उठ उठ। पागल है क्या? तुम क्या दौड़ा रहा है इसको? ओ मतलब भूला। भूला। पागल है क्या? पागल पागल तो नहीं है एकदम ही पागल ही है। पागल है तो एक काम करो, ये देखो। पकड़ो। अब कुछ समझ गए तो भाई और बहनों, ये जो नदी देख रहे हैं ना, यहाँ से लेकर वहां तक जितना भी नदी का काम है 10 दिन में कंप्लीट पूरा हो जाएगा। और मेरे भाई और बहनों, ये जो आपका खेत है ना, जो कीड़ा इसको काट रहा, इसको भी ठीक करवा देंगे मेरे मित्रों। और हेलो भाई साहब, बहनों, ये आप क्या कर रहे हैं भाई साहब? मोदी जी की तरह भाषण दे रहे हैं। एकदम सही बात बोल रहा है। भाषण तो मोदी जी की तरह दे रहे हैं, लेकिन झूठ क्या बोल रहे हैं? अरे मोदी जी जब झूठ बोल सकता है तो हम कहे नहीं। बात तो सही है भाई, वो झूठ बोल सकता है। देखिए, कुछ कर सकता है। उद्देश्य चलाता है। हाँ। और इतना बड़ा देश में इतना बड़ा झूठ बोल दे तो आदमी हजम कर लेगा। हाँ। ठीक, सही बात है। लेकिन आप है इतना बड़ा गांव का इतना तो आदमी, और इतना बड़ा झूठ बोलेंगे तो आदमी हजम कैसे करेगा? यहाँ आपको ये नदी ठीक चाहिए कि नहीं चाहिए पहले बताइए। चाहिए, सबको चाहिए। सही बात। जब चाहिए तो हमसे ज्यादा मुंह मत लगिए। आप कर दीजिएगा ये तो बिल्कुल करके देंगे 10 दिन के अंदर। 10 दिन के अंदर। भाई, ये कोई 10 दिन के अंदर कर सकता है? हमारा ऊपर भरोसा रखिए, बिल्कुल करके देंगे 10 दिन के अंदर। हमको जो है ना, सब पागल लगता है। एकदम पागल लगता है। मोदी जी के बारे में छोटा सा आदमी क्या जानता है? वही तो बात। हाँ, अब उसको सब लोग फेंकू बोलते हैं, ये हाँ। बोलते हैं। वो सब अलग बात है। इसको पीटना पड़ेगा भाई। पीटना पड़ा कॉमेडी के चक्कर में फालतू सब बदनामी करवा इसको दो। पीटना पड़ेगा। चल। भाई साहब, भोला। कैसा लगा मेरा मजाक? इन लोगों को उल्लू बना दिया। भागो। अरे da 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 dinna da da dinna da
मजाक मजाक में थोड़ा मर जाता है अभी। मर जाता है। साला तैरने नहीं आता है इसको। पूछो इससे कौन है। आज उठने ओ भाई साहब छोड़ दीजिए। आज उठने नहीं देंगे इसको। बहुत बड़ा गलत हो रहा है भाई साहब। उठा ले यार, उठा लो आज ऊपर। उठने नहीं देंगे आज। बचेगा नहीं तुम। आज हाँ, बचेगा। तुम्हारा घर कहाँ है? हमारा घर उधर चांदीपुर है। सच बोल रहा है ना? हाँ, सच बोल रहा है। मानेगा तो लेना। नहीं उठा गाइस, तो हम लोग बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहे हैं। हमारे चैनल मस्ती मोटिवेट एंड रिलैक्स को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आप देख ही तो रहे हैं कैसे हम लोग नदी में गिर के, खेतों में गिर के कैसे कैसे वीडियो बना रहे हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप लोग का प्यार इसी तरह बनाए रखें और हम लोगों को आगे बढ़ाते जाइए।